या आप स्ट्रेस और डिप्रेशन से परेशान हो और आपको कभी कभी ब्रीथिंग लेने में भी इतना इश्यू आ रहा है, तो मैं आज आपको बहुत ही इम्पोर्टेंट और इफेक्टिव ब्रीथिंग टेक्निक सिखाऊंगी जो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगी। एक हाथ अपने बेली पर रखिए और एक हाथ अपना चेस्ट पर रखिए। सो डीप ब्रीथिंग करने की ट्राई कीजिए। सांस आपको अंदर भर लेना है और उसके बाद जैसे हम कैंडल बुझाते हैं वैसे ही धीरे धीरे आपको अपनी सांस को रिलीज करना है, और एक बार में 5 to 6 टाइम्स करना है, और ये दिन में आप 5 to 10 टाइम्स भी कर सकते हैं।